नमस्कार मित्रों, इलेवन क्लासेस के यूट्यूब प्लेटफॉर्म पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। मेरा नाम विवेक है। हम लोग मुख्य सेविका परीक्षा जो 24 तारीख को आयोजित होने वाली है, 24 सितंबर 2023 को, उसके बारे में बात कर रहे हैं। आज का हमारा अगला टॉपिक है, रोग से ही जुड़ा है। आज हम बात करेंगे काली खांसी या कुकुर खांसी जिसे कहते हैं, टिटनेस तथा पोलियो, इनके बारे में हम बात करेंगे। इसकी पहली कक्षा में हमने बुखार, उसके प्रकारों के बारे में बात किया था, डिप्थीरिया के बारे में बात किया था। रोग से जुड़ी हुई हमारी 4-5 कक्षाएं होंगी। आइए इस कक्षा पर हम लोग कंसंट्रेट काली खांसी या कुकुर खांसी, जिसको अंग्रेजी में पर्टुसिस या वूपिंग कफ कहते हैं, क्या होता है। यह श्वसनी मार्ग की अत्यधिक संक्रामक बीमारी है। श्वसन वाला जो मार्ग होता है, इसकी अत्यधिक खतरनाक संक्रामक बीमारी है, जो बॉर्डटेल पर्टुसिस नामक जीवाणु। अब कुकुर खांसी या काली खांसी किस जीवाणु के नामक होती है, तो बॉर्डटेल पर्टुसिस जीवाणु के कारण होती है। यह बीमारी खांसी के गंभीर आघातों से होती है। जानपतिक रूप से यह बीमारी कई बार होती है, एक बार नहीं कई बार होती है। काली खांसी के जानपतिक तत्व, एपिडेमियोलॉजिकल एलिमेंट्स ऑफ वूपिंग कफ। कारक क्या है, संक्रमण के स्रोत क्या है, संक्रमण की अवधि क्या होती है, तो कारक फैक्टर क्या है, वाइटल पर्टुसिस जीवाणु। संक्रमण के सोर्स क्या है, इन्फेक्शन पीरियड क्या होता है। काली खांसी के रोगी नाक तथा गले के स्राव के संक्रामक होते हैं। खांसी रोगी नाक और गले। संक्रमण अवधि क्या होती है, यह रोग उद्भवन अवधि के बाद की अवधि से लेकर प्रवेगी खांसी के शुरू होने लगभग 3 सप्ताह तक अत्यधिक रूप से संक्रामक होती है। 3 सप्ताह तक अधिक रूप से संक्रामक होती है। ये हमारी काली कम आयु में पाया जाता है। प्रतिरक्षण क्या है, काली खांसी से एक बार पीड़ित होने के बाद समुचित रीति से लंबी अवधि का रोग प्रतिरक्षण प्राप्त होता है। संचार की विधि क्या है, मेथड ऑफ कम्युनिकेशन। यह रोग बिंदु संक्रमण से संचारित होता है। कितने दिन, 7 दिन से 14 दिन इसकी उद्भवन तिथि होती है। काली खांसी से बचाव के क्या है, डीपीटी का टीका लगाइए, काली खांसी का टीका लगाइए। काली खांसी का टीका क्या होता है, अंतर होता है। टीका जो होता है वो मसल्स में लगाया जाता है, और इंजेक्शन जो लगाया जाता है वो नर्व में लगाया जाता है। टीका को वैक्सीनेशन कहते हैं और इंजेक्शन को इंजेक्शन ही कहते हैं। काली खांसी का टीका एक मृत टीका होता है, जैसे कोरोना का टीका था। कोरोना वायरस मृत वायरस था, वैसे ही मृत टीका था जो विकृतियों से निर्मित किया जाता है। वैक्सीन की खुराक 1 मिली होती है, 1 मिलीलीटर। जन्म से 12 माह की आयु से लेके 3.5 माह तक कुल 3 खुराक दी जाती है। इसके बाद 2 व 5 वर्ष की आयु में 1 मिलीवर्धक खुराकें दी जानी चाहिए। अब अगला आज का रोग है, टिटनेस कैसे होता है, टिटनेस के लक्षण क्या है, इससे बचाव के क्या उपाय हैं। टिटनेस एक संचारी रोग है जो क्लोस्ट्रीडियम टिटानी जीवाणु के कारण होता है। जितने रोग है वो किस जीवाणु के कारण होते हैं, किस विषाणु के कारण होते हैं, यही पूछा जाता है। पूछेगा कि टिटनेस किस जीवाणु के कारण होता है, तो क्लोस्ट्रीडियम टिटानी नाम का एक जीवाणु है जिसके कारण होता है। इसे धनुवर्ती भी कहा जाता है। भारत में यह विशेष रूप से ग्रामीण क्षेत्रों में प्रचलित है। टिटनेस के क्या क्या लक्षण है, कारणीय तत्व क्लोस्ट्रीडियम टिटानी एक है। यह जीवाणु एक शक्तिशाली बहिर्जीवी विष पैदा करता है जो कि ऐंठन उत्प्रेरित करता है। टिटनेस से क्या होगा, हड्डियां मुड़ जाएंगी, रोग हो जाएगा इस प्रकार का। संक्रमण के स्रोत मिट्टी, घोड़े की लीद, गलियों की धूल तथा गोबर। संचरण की विधि, अधिकांश रोगी चोट लगने के द्वारा टिटनेस से पीड़ित होते हैं। कभी कभी ये चोटें छोटी या नगण्य हो सकती है। आगे नहीं करता है। नवजात शिशु टिटनेस, नवजात शिशु में होने वाले टिटनेस को नवजात शिशु टिटनेस कहा जाता है। उद्भवन अवधि 3 से 28 दिन। टिटनेस से क्या बचाव है, सक्रिय प्रतिरक्षण करा जाए, एक्टिव इम्यूनाइजेशन। हमने 2-3 कक्षा पहले प्रतिरक्षण प्रणाली के बारे में पढ़ा था। प्रतिरक्षण क्या होता है, उसमें हमने पढ़ा था इनेट प्रतिरक्षण, एक्टिव प्रतिरक्षण, उसके बाद आपका पैसिव, सब चीजें पढ़े हैं। आप पिछली वीडियोस को देखेंगे तो ये आपको समझ में सारी चीजें आ जाएंगी। टिटनेस से बचाओ, टिटनेस का टीका 0 से 5 मिली मात्रा में 2 खुराक 6 सप्ताह के अंदर से अंतःपेशी के रूप में देकर प्रति 5 वर्ष में वर्धक खुराक देना सही ढंग है। शिशुओं और बच्चों को डीपीटी वैक्सीन दी जाती है। उन्हें यह डिप्थीरिया, काली खांसी और टिटनेस में सुरक्षा प्रदान करता है। जन्मजात होता है, आप देखे ही हैं, कई लोगों का शरीर का अंग, हाथ पैर वहां पतला हो जाता है, जिसे पोलियो कहते हैं।
पोलियो आंत्र विषाणु होता है। यह मुख्यतः मनुष्य के पोषण मार्ग का संक्रमण रोग होता है। यह मस्तिष्क, रीढ़ की हड्डी, तंत्रिकाओं को प्रभावित कर सकता है, जिसके कारण लकवा भी हो जाता है। आगे, एपिडेमियोलॉजिकल एलिमेंट्स ऑफ पोलियो। तत्व इसके क्या है? पोलियो विषाणु 3 प्रकार के होते हैं, टाइप 1, टाइप 2, टाइप 3 विषाणु कहा जाता है। टाइप 1 सबसे बड़ी जानपदिक के लिए उत्तरदायी होता है। संक्रमण के स्रोत क्या होते हैं? प्रायः इसके संक्रमण के स्रोत पोलियो का रोगी होता है। लक्षणहीन रोगी भी रोग के प्रसार में एक महत्वपूर्ण कार्य करते हैं। विषाणु मल में उत्सर्जित होते हैं। रोग की प्रारंभिक अवस्था में विषाणु गले में भी होते हैं। सभी आयु वर्ग के व्यक्ति इस रोग हेतु संवेदनशील होते हैं। इसका मतलब पोलियो का संक्रमण किसी भी आयु वर्ग के लोगों में चला जाएगा। भारत में 90% इसके रोगी 5 वर्ष से कम आयु के हैं। रोग प्रतिरक्षण मतलब इसका टीका क्या है? रोग प्रतिरक्षित माताओं से जन्म लेने वाले शिशु 6 माह की आयु होने तक मातृक प्रतिपिंड वंशागत रूप से प्राप्त कर लेते हैं। संचार की विधि, पोलियो निम्न 2 प्रकार से फैल सकता है। आइए जानते हैं पोलियो कैसे फैलता है। यह मुख्य रूप से दूषित जल, खाद्य पदार्थ और मक्खियों से फैलता है। बिंदुक संक्रमण, यह तीव्र अवस्था में जब विषाणु गले में पाए जाते हैं तो हो सकता है कि घनिष्ठ व्यक्तिगत संपर्क संक्रमण में सहायक हो। उद्भवन अवधि 7 से 21 दिन। पोलियो के लक्षण क्या है? पोलियो के लक्षण, साइंस एंड सिम्टम ऑफ पोलियो: बुखार, गर्दन तथा पीठ में ऐंठन, उनिंदापन, सिर दर्द, उल्टी आना। यह टीका जन्म के 1.5 माह से पहला टीका व 1-1 महीने के अंतराल पर दूसरा व तीसरा टीका लगाया जाता है। इसे डीपीटी, डिप्थीरिया, काली खांसी और टिटनेस के साथ ही पोलियो का भी टीका जाता है। ओपी जो दिया जाता है, ओरल पोलियो ड्रॉप मुंह में पिला दिया जाता है, उसी की बात कहते हैं। इसकी 3 खुराकें दी जाती है। इसके बाद राष्ट्रीय प्रतिरक्षण कार्यक्रम के अनुसार ओपी भी दिया जाता है। उल्टी, दस्त व बुखार से पीड़ित बच्चों को पोलियो की दवा पिलाने के बाद आधे घंटे तक गर्म पेय या दूध नहीं दिया जाता है। अगर जो कोई बच्चा बुखार से पीड़ित है, उसकी पोलियो की खुराक दी गई, आधे घंटे तक कुछ खाना वाना नहीं दिया रहता है। इस हम रोग वाली कक्षा में 3 चीजों पर बात किए। आपको यह हमारी कक्षा कैसी लगी? कृपया कमेंट बॉक्स में अपने विचार जरूर दीजिएगा। फिर नई कक्षा के साथ उपस्थित होंगे, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।